اے اہل کتاب تم اپنے دین کے اندر غلو نہ کرو، ولا تقولوا علی اللہ الا الحق، اور اللہ کے بارے میں کوئی غلط بات مت بولو. انما المسیح عیسی ابن مریم رسول اللہ، جس عیسیٰ کو تم اللہ کا بیٹا قرار دیتے ہو وہ تو اللہ کے رسول ہیں. وکلمتہ القاها الی مریم وروح منہ، اور اللہ کا کلمہ ہے جو اللہ نے مریم کی طرف ڈالا. فحملت به، اب حضرت مریم حاملہ ہو گئیں. فانتبذت به مکانا قصیا، اب جب حمل سے ہو گئیں تو اپنے اس حمل کے ساتھ وہ بیت المقدس سے کچھ دور آبادی سے پرے ایک جگہ چلی گئی. اب یہ جو درد زہ تھا، جو لیبر پین تھا، پیدائش کے ٹائم کا جو درد تھا، یہ درد حضرت مریم کو ایک کھجور کے تنے کے پاس لے کے گیا. دوڑتی ہوئی بھاگتی ہوئی کھجور کے تنے کے پاس انہوں نے جا کے سہارا لیا. وَهُزِّي إِلَيْكِ بِجِذْعِ النَّخْلَةِ تُسَاقِطْ عَلَيْكِ رُطَبًا جَنِيًّا، اور اے مریم اس کھجور کے تنے کو ذرا تم ہلا کے حرکت دو، اس کو ہلاؤ تو پکی ہوئی کھجوریں تم پر گریں گی. اہل علم کہتے ہیں کہ کھجور کے پکنے کا ٹائم دسمبر کے مہینے میں نہیں ہوتا، کھجور کے پکنے کا ٹائم مئی اور جون میں ہوتا ہے. قرآن کریم کی اس آیت سے بہت سارے علماء نے یہ استدلال کیا ہے کہ حضرت عیسیٰ کی پیدائش کا مہینہ دسمبر نہیں ہو سکتا. اور انجیل کے اندر بھی جو الفاظ ملتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ کی پیدائش کے ٹائم جو گدڑیے تھے وہ بکریوں کو چرا رہے تھے، رات میں بکریوں کو چرا رہے تھے، سردیوں کی رات میں کوئی رات میں بکریوں کو نہیں چراتا. اب حضرت عیسیٰ کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے ایک اور معجزے کو ظاہر کیا. وہ دودھ پیتا بچہ جو ابھی پیدا ہوا ہے، چند گھنٹے پہلے پیدا ہوا ہے، اپنی ماں کی گود سے کہتا ہے، قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، اے لوگوں میں اللہ کا بندہ ہوں، اللہ نے مجھے کتاب یعنی انجیل دی ہے اور مجھے نبی بنایا ہے. افسوس ہے عیسائی قوم کے اوپر، جس نبی سے محبت کا دعویٰ کرتی ہے وہ قوم، جس نبی کی پیدائش کا جشن مناتی ہے وہ قوم، اس نبی کی زبان سے نکلے پہلے لفظ کا انکار کرتی ہے. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. محترم حاضرین جمعہ, عیسوی کیلنڈر کا یہ آخری مہینہ دسمبر چل رہا ہے اور آج اس کی 22 تاریخ ہے. اسی مہینے کی 25 تاریخ کو عیسائی مذہب کے لوگ کرسمس کا تہوار مناتے ہیں. ان کا یہ عقیدہ ہے کہ 25 دسمبر کی تاریخ حضرت عیسیٰ مسیح کی پیدائش کا دن ہے. عیسائیوں کے یہاں حضرت عیسیٰ کو سن آف گاڈ کہا گیا, اللہ کا بیٹا کہا گیا. اسلامی عقیدے کے اعتبار سے یہ عقیدہ نہایت ہی خطرناک عقیدہ ہے, یہ کفر ہے. اللہ تعالیٰ کا کسی کو بیٹا قرار دینا یہ کفر ہے. اگر کوئی یہ عقیدہ رکھتا ہے وہ مسلمان نہیں ہو سکتا, وہ مومن نہیں ہو سکتا. قرآن کریم کی سب سے چھوٹی سورتوں میں سے ایک سورت ہے سورہ اخلاص, جس کو اللہ کے رسول نے 1/3 قرآن کے برابر, 1/3 قرآن کے برابر قرار دیا ہے. اور علماء لکھتے ہیں کہ چونکہ قرآن کے تمام مضامین کو اگر بانٹا جائے تو قرآن کا 1/3, قرآن کا 1/3 حصہ توحید کے اوپر مشتمل ہے. تو سورہ اخلاص یا قل ہو اللہ احد جسے ہم کہتے ہیں, یہ سورہ کریمہ یہ پوری توحید بیان کرتی ہے. اس سورہ کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا انٹروڈکشن کیا گیا ہے, قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. اے نبی آپ کہہ دیجیے اللہ ایک ہے, اللہ صمد ہے. صمد مطلب جس کی ضرورت سب کو ہے اور اس کی ضرورت کسی کو نہیں ہے. اس کو ہم آسان زبان میں کہتے ہیں بے نیاز ہے, مگر بے نیاز سے صمد کا پورا ترجمہ نہیں ہو سکتا. صمد کا مطلب جو سب کی ضرورتیں پوری کرتا ہے, اس کو کسی کی ضرورت نہیں پڑتی. لم یلد ولم یولد, اس کا کوئی بیٹا نہیں ہے, اس نے کسی کو جنا نہیں ہے. ولم یولد, اور نہ وہ جنا گیا ہے, نہ اس کا کوئی بیٹا ہے نہ وہ کسی کا بیٹا ہے, نہ اس سے کوئی پیدا ہوا ہے نہ وہ کسی سے پیدا ہوا ہے. ولم یکن لہ کفوا احد, اور اس کے برابر, اس کے ہم پلہ, اس کے اکول, اس کے سملر کوئی نہیں. تو یہ اسلام کا عقیدہ ہے. اس لیے کرسمس کا تہوار, ایک تو عیسائیت کی جب ہم تاریخ پڑھتے ہیں, عیسائی مذہب کی کتابوں کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں, اناجیل جو 4 انجیلیں ان کے یہاں مشہور ہیں, ان کا جب مطالعہ کرتے ہیں, اس میں کہیں کرسمس کا ذکر نہیں ملتا. اور تاریخ یہ بتاتی ہے کہ کرسمس کا یہ تہوار خود عیسائیوں کے یہاں بت پرستوں سے آیا, ان کے یہاں نہیں تھا. نہ حضرت عیسیٰ کی تعلیمات میں اس کا ذکر ملتا ہے, نہ ان کے جو اصحاب تھے جو حواری تھے ان کی تاریخ میں ملتا ہے. اور یہ عیسائیت کو برباد جو کیا ہے اسی غلو نے کیا ہے. جو ہم سورہ فاتحہ میں کہتے ہیں نا, غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, کہ اے اللہ ہمیں ان کے راستے پر نہ چلا جن پر تیرا غضب ہوا, ان کے راستے پر بھی مت چلا جو گمراہ ہو گئے. تو یہ یہود و نصارہ دونوں کی گمراہی اور ان کی بربادی کی بہت بڑی وجہ غلو ہے. اسی لیے اللہ بار بار قرآن میں غلو سے منع کرتا ہے. یا اہل الکتاب لا تغلو فی دینکم, اے اہل کتاب تم اپنے دین کے اندر غلو نہ کرو. ولا تقولوا علی اللہ الا الحق, اور اللہ کے بارے میں کوئی غلط بات مت بولو. انما المسیح عیسی ابن مریم رسول اللہ, جس عیسیٰ کو تم اللہ کا بیٹا قرار دیتے ہو وہ تو اللہ کے رسول ہیں. وکلمتہ القاها الی مریم وروح منہ, اور اللہ کا کلمہ ہے جو اللہ نے مریم کی طرف ڈالا. حضرت عیسیٰ کی پیدائش ایک معجزے کے طور پر ہوئی. دنیا میں اور انسانوں کی پیدائش کا جو طریقہ ہے اس سے ہٹ کے حضرت عیسیٰ کو اللہ نے پیدا کیا. حضرت مریم کی کسی سے شادی نہیں ہوئی, کسی مرد کے ساتھ ان کا ملاپ نہیں ہوا. اللہ نے کلمہ کن کہا اور اسی کلمہ کن سے حضرت عیسیٰ اپنی ماں کے پیٹ میں وجود پا گئے.
तो हजरत ईसा को अल्लाह का कलमा भी इसीलिए कहा गया कि वो अल्लाह के कलमा से पैदा हुए, अल्लाह ने कहा हो जा और वो हो गए। और जब हम कुरान का 16वां पारा खोलते हैं और सूरह मरियम की वो आयतें जब हम पढ़ते हैं जिसमें हजरत ईसा की पैदाइश का जिक्र है, ये वही आयतें हैं जो हजरत जाफर तैयार रजी अल्लाह तआला ने हबशा के बादशाह के दरबार में पढ़ी थी और जिन आयतों को सुन करके पूरा दरबार रोने लगा था और बाद में नजाशी के ईमान लाने की वजह भी यही कुरान की आयत थी। आइए कुरान का 16वां पारा खोलते हैं, सूरह मरियम की वो आयतें देखते हैं जिसमें हजरत ईसा की पैदाइश का जिक्र है। वज़कुर फिल किताब मरियम इज़ इंतबज़त मिन अहलिहा मकानन शर्क़िया। और याद करो किताब में मरियम को जब वो अपने घर वालों से अलग बैतुल मुकद्दस के मशरकी हिस्से में इबादत करने के लिए चली गई। इज़ अरसलना इलैहा रूहना फतमत्तल लहा बशरन सविया। हमने अपने फरिश्ते जिब्रील को भेजा जो एक इंसान की शक्ल में मरियम के पास आया। قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا। मरियम ने कहा मैं अल्लाह की पनाह चाहती हूँ, मैं रहमान की पनाह चाहती हूँ, अगर तुम मुत्तकी हो अल्लाह से डरने वाले हो खबरदार मेरे करीब मत आना। आप कभी गौर कीजिए, मरियम कोई नबी तो नहीं थी, नबी की माँ थी, मरियम को इतना ऊंचा मकाम क्यों मिला? हाँ, जब हजरत मरियम का नाम लेते हैं तो अलैहस सलाम कहते हैं, उन पर सलाम पढ़ते हैं और मरियम के पास फरिश्ते आकर के उनको बशारतें सुनाते हैं, तो ये मरियम को ये मकाम क्यों मिला? कुरान करीम में अल्लाह ताला ने 28वें पारे में मरियम के इस मकाम की वजह बताई है। वह मरियम इब्नत इमरान अल्लती अहसनत फरजहा फनफखना फीही मिन रूहिना। मरियम बिनत इमरान जिन्होंने अपनी आबरू को बचा के रखा, एक औरत की सबसे बड़ी उसकी उसकी उसके लिए सबसे कीमती चीज उसकी आबरू होती है, उसकी इस्मत होती है। एक औरत अगर अपनी आबरू की हिफाजत करती है अल्लाह की नज़र में उसका मकाम बहुत ऊंचा है, और जो अपनी आबरू की हिफाजत नहीं करती है उसका मकाम उतना ही गिरा हुआ है। तो मरियम को यह मकाम इसलिए मिला क्योंकि मरियम ने हमेशा अपने दामन को बुराइयों से बचा के रखा। अब यहां फरिश्ता आया है इंसान की शक्ल में और मरियम बैतुल मुकद्दस के अंदर अल्लाह की इबादत में मशगूल है और फरिश्ते को वो तो उन्होंने इंसान समझा, कहा कि दूर हो जाओ मेरे करीब मत आना। قال انما انا رسول ربك لاهب لك غلاما زكيا। कहा मैं अल्लाह का फरिश्ता हूं और तुम्हें बशारत सुनाने आया हूं, तुम्हें एक ऐसा बेटा पैदा होने वाला है जो जकी होगा, पाक साफ होगा। قالت انا يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم اك بغيا। कहा मुझे बेटा कैसे होगा, मेरी शादी नहीं हुई, मैं मुझे किसी बशर ने किसी इंसान ने छुआ नहीं, ना मैं कोई बच्चेलन औरत हूँ, मुझे कैसा बच्चा पैदा होगा। قال كذلك قال ربك هو علي حين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا। कहा कि ऐ मरियम, अल्लाह के फैसले पे अगर मगर नहीं किया जाता, ये अल्लाह का फैसला है, अल्लाह चाहता है कि तेरे बेटे को दुनिया के लिए निशानी बना दे, दुनिया वाले जान जाएं कि ये दुनिया का इकलौता इंसान है जिसको अल्लाह ने बगैर बाप के पैदा किया है। दुनिया में हर इंसान का जब नाम लिया जाता है उसकी वल्दियत उसके बाप के साथ लगाई जाती है। ईसा इकलौते इंसान है कि ईसा का नाम जब भी लिया जाएगा ईसा इब्ने मरियम कहा जाएगा क्योंकि उनको अल्लाह ने बगैर बाप के पैदा किया। एक मरतबा अल्लाह के रसूल के पास नजरान के नसारा आए, नजरान के ईसाई आए, उन्होंने कहा कि आप ईसा को मानते हैं? अल्लाह के नबी ने कहा मानते हैं। उन्होंने कहा अगर आप ईसा को मानते हैं, ईसा बगैर बाप के पैदा हुए आपके हिसाब से, और हम ये मानते हैं कि ईसा अल्लाह के बेटे हैं, तो आप अपने आप को आखिरी नबी कहते हैं, आप तो आपकी माँ भी थी आपके बाप भी थे, तो आपका मकाम बड़ा हुआ कि हजरत ईसा का मकाम बड़ा हुआ? तो बगैर बाप के पैदा हुए थे, आपके अकीदे के हिसाब से। तब अल्लाह ने कुरान आयत नाज़िल की, इन्ना मसल ईसा इंदल्लाहि कमसल आदम खलकहु मिन तुराब। ऐ ईसाइयों, अगर हजरत ईसा की पैदाइश पर तुम्हें ताज्जुब है कि बगैर बाप के कैसे पैदा हो गए, तो उनसे बड़ी निशानी तो हजरत आदम है जिनको अल्लाह ने बगैर माँ के और बगैर बाप के डायरेक्ट मिट्टी से पैदा किया था। तो जो अल्लाह आदम को बगैर माँ और बाप के
पैदा कर सकता है। और जो अल्लाह हजरत हव्वा को हजरत आदम ही के जिस्म के हिस्से से पैदा कर सकता है, उसमें किसी औरत का कोई रोल नहीं, तो वही अल्लाह हजरत ईसा को बगैर बाप के भी पैदा कर सकता है। ये बड़ी मजबूत लॉजिकल दलील भी थी जो अल्लाह ताला ने कुरान करीम में नाज़िल फरमाई। तो अल्लाह ने कहा, फरिश्ते ने कहा कि ये अल्लाह का हुक्म है, ये होकर के रहेगा। फहमलत बिही, अब हजरत मरियम हामिला हो गई। फन तबजत बिही मकानन कसिया, अब जब हमल से हो गई तो अपने इस हमल के साथ वो बैतुल मुकद्दस से कुछ दूर आबादी से परे एक जगह चली गई। फअजा अहल मकाद इला जिज़इन नखला قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا। अब ये जो दर्द ज़े था, जो लेबर पेन था, पैदाइश के टाइम का जो दर्द था, ये दर्द हजरत मरियम को एक खजूर के तने के पास लेके गया। दौड़ती हुई भागती हुई खजूर के तने के पास उन्होंने जाके सहारा लिया। अब उनको ये डर सता रहा है कि अब ये बच्चा जो पैदा होगा, समाज को मैं क्या जवाब दूंगी, लोगों का मुंह कैसे बंद करूंगी। एक पाक दामन औरत के लिए ये बहुत बड़ी मुसीबत की घड़ी होती है, आजमाइश की घड़ी होती है, उसके कैरेक्टर पर सवाल उठाया जाए ये बहुत बड़ी बात होती है। قالت يا ليتني مت قبل هذا, ऐ काश आज के पहले मैं मर गई होती। وكنت نسيا منسيا, मैं भूली बसरी हो गई होती, कोई मुझे याद न रखता, कोई मुझे न जानता। فناداها من تحتها الا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا, तब अल्लाह की तरफ से फरिश्ते ने आवाज दी कि घबराओ नहीं है मरियम, घबराओ नहीं है मरियम, अल्लाह तुम्हारे साथ है। जरा देखो, ये तुम्हें इस वक्त खाने और पीने की जरूरत है, अल्लाह ने पानी की नहर तुम्हारे नीचे जारी कर दी है। वहुज़ी इलैके बिजिज़्इन नक़लति तुसाक़िक़ अलैके रुतबन जनिया, और ऐ मरियम इस खजूर के तने को जरा तुम हिला के हरकत दो, इसको हिलाओ तो पकी हुई खजूरें तुम पर गिरेंगी। अहले इल्म कहते हैं कि खजूर के पकने का टाइम दिसंबर के महीने में नहीं होता, खजूर के पकने का टाइम मई और जून में होता है। कुरान करीम की इस आयत से बहुत सारे उलमा ने इस्तदलाल किया है कि हजरत ईसा की पैदाइश का महीना दिसंबर नहीं हो सकता। और इंजील के अंदर भी जो अल्फाज मिलते हैं कि हजरत ईसा की पैदाइश के टाइम जो गदड़िए थे वो बकरियों को चरा रहे थे, रात में बकरियों को चरा रहे थे, सर्दियों की रात में कोई रात में बकरियों को नहीं चराता है, तो ये इस्तिशहाद किया गया कन्फर्म, जैसे हमारे नबी की पैदाइश की कोई कन्फर्म तारीख नहीं मिलती, एक इस्तिकरा है, एक अंदाज़ा है, एक इस्तिहाद है, उसी तरीके से हजरत ईसा की पैदाइश की कोई कन्फर्म तारीख नहीं मिलती है, लेकिन कुरान करीम के अंदाज़ बयान से मालूम होता है कि वो गर्मी का मौसम था, खजूरों के पकने का टाइम था। कहा कि ऐ मरियम पेड़ को हिलाओ, तुम्हारे ऊपर पकी हुई खजूरें गिरेंगी। फकुली वशरबी व कर्री आईना, ऐ मरियम इस खजूर को खाओ, इस पानी को पियो और अपनी आंखों को ठंडी करो। फइम्मा तरयन्न मिनल बशरी अहदन फकुली इन्नी नजरतु लिर्रहमानी सौमा फलन उकल्लिमल यौम इंसिया, कहा कि अगर कोई इंसान नजर आए तो उसे कहो कि मैंने रहमान के लिए रोजे की नजर मानी है, मैं आज किसी से बात नहीं करूंगी। एक एक रोज़ा ऐसा भी उस शरीयत में रखा जाता था इसमें इंसान बात नहीं करता था। एक तो खाना खाने पीने का रोज़ा होता है, एक बात न करने का रोज़ा होता है। तो हज़रत मरियम से अल्लाह ने फरमाया कि ऐ मरियम तुम लोगों से कहना कि मैंने रहमान के लिए रोज़ा की नज़र मानी है, मैं किसी से बात नहीं करूँगी। فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا, अब जब हज़रत ईसा पैदा हुए तो हजरत मरियम अपने इस बच्चे को लेकर के अपनी कौम के पास आए। कौम के लोगों ने जैसे ही देखा कि मरियम की गोद में बच्चा है, कहा कि ऐ मरियम तूने तो बड़ा खराब काम किया, तूने बड़ा गंदा काम किया। या उख्त हारून मा कान अबूक इम्रा सौउ व मा कानत उम्मुक बगिया, कहा कि ऐ हारून की बहन, न तो तेरा बाप बुरा था, न तेरी माँ बदचलन थी, तूने ये काम कैसे कर दिया। ये बड़ी पते की बात है। अल्लाह ने यहाँ तीन रिश्तों का जिक्र किया है। अय हारून की बहन, हजरत मरियम के कोई भाई रहे होंगे जिनका नाम हारून था, ये हजरत मूसा वाले हारून नहीं है, उनकी नस्ल से हजरत मरियम नहीं थी, ये कोई दूसरे हारून है, उनके भाई का नाम हारून था। कौम के लोगों ने कहा कि अय हारून की बहन, यानी तेरा भाई हारून एक नेक इंसान है, लोग जानते हैं, मारूफ आदमी है वो,
तू हारून की बहन है और तेरा बाप भी नेक इंसान है, तेरी माँ भी नेक, तू कैसे बदचलन हो गई? ये तीन रिश्ते हैं, ये त्रिकोण हैं, ये तीन रिश्ते अगर ठीक हों तो बच्चियां बिगड़ेंगी नहीं, बच्चों के बिगड़ने के चांसेस कम होंगे। जिनको ये शिकायत है कि समाज की बच्चियां बिगड़ रही हैं, वो समाज के बापों का भी जायजा ले, वो समाज की माओं का भी जायजा ले, वो समाज के भाइयों का भी जायजा ले। सिर्फ लड़कियों को नकाब पहना देने से मुआशरे में बदकारी नहीं खत्म होगी। जिस कुरान ने औरतों को नकाब में और पर्दे में निकलने का हुक्म दिया है, उसी कुरान ने मर्दों को अपनी निगाहों को नीची रख करके चलने का हुक्म दिया है। अगर आपकी कौम की बेटियां आपके मोहल्लों और आपके चौराहों और आपके गलियों से चलते हुए अपने आप को कंफर्टेबल महसूस नहीं कर रही हैं, तो ये बहुत बड़ी यानी मुसीबत और अफसोस की बात है मेरे भाई। ये हमारे कैरेक्टर्स और हमारे अखलाक के लिए बहुत बड़ा थप्पड़ है कि हमारी कौम की बेटियां आज हमारे इलाकों और हमारे गलियों और चौराहों में अपने आप को जो है महफूज नहीं सेफ और महफूज नहीं महसूस करती हैं। ये तीन रिश्ते हैं, भाई अगर किरदार वाला हो, माँ अगर किरदार वाली हो और बाप अगर किरदार वाला हो तो बच्चे भाई, उसके बाद अल्लाह की मशीयत हो तो अलग बात है। बिगड़ने को तो नूह अलैहिस्सलाम का बेटा भी बिगड़ गया, नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह के पैगंबर थे। लेकिन अगर ये तीन रिश्ते मजबूत हों, माँ अच्छी हो, बाप अच्छा हो, भाई अच्छा हो, तो बच्चियाँ बिगड़ेंगी नहीं इंशाल्लाह। का तू कैसे बच्चलन होगी? तेरी माँ अच्छी है, तेरा बाप अच्छा है, तेरा भाई अच्छा है। अब मरियम को बोलना नहीं है, अल्लाह ने मना किया, बोलना नहीं। फअशारत इलैही, उन्होंने अपने बच्चे की तरफ इशारा किया। कालू कैफन कल्लमु मन काना फिल महदी सबिया, कहा कि ऐ मरियम, एक दूध पीते बच्चे से हम क्या बात करें, एक नवजात बच्चे से हम क्या बात करें, ये क्या जवाब देगा? قال انی عبدالله, अब हजरत ईसा के जरिए अल्लाह ताला ने एक और मोजज़े को जाहिर किया। वो दूध पीता बच्चा जो अभी पैदा हुआ है, चंद घंटे पहले पैदा हुआ है, अपनी माँ की गोद से कहता है, قال انی عبدالله آتانی الکتاب وجعلنی نبیا, ऐ लोगों, मैं अल्लाह का बंदा हूं, अल्लाह ने मुझे किताब यानी इंजील दी है और मुझे नबी बनाया है। अफसोस है ईसाई कौम के ऊपर, जिस नबी से मोहब्बत का दावा करती है वो कौम, जिस नबी की पैदाइश का जश्न मनाती है वो कौम, उस नबी की जुबान से निकले पहले लफ्ज का इनकार करती है। ईसा पैदा होने के बाद पहला जुमला क्या बोलते हैं? इन्नी अब्दुल्लाह, मैं अल्लाह का बंदा हूं। उन्होंने अपने आप को अल्लाह का बंदा कहा और इन्होंने क्या बना दिया? अल्लाह का बेटा बना दिया। कहा मैं अल्लाह का बंदा हूं और मुझे अल्लाह ने किताब दी और मुझे नबी बनाया है। वजअलनी मुबारकन नईनमा कुंतु वऔसानी बिस्सलाति वज़्ज़काति मा दुमतु हय्या, और अल्लाह ने मुझे बरकत वाला बनाया है, मैं जहां भी रहूंगा बरकत वाला रहूंगा, और अल्लाह ने मुझे नमाज का हुक्म दिया है और ज़कात का हुक्म दिया है। अच्छा, नमाज और ज़कात सारे नबियों क्या मिलती है? ये दो इबादतें, ये शरीयत की दो इबादतें कि हर नबी क्या मिलती है? ईसा अलैहिस्सलाम भी इसका नाम लेते हैं कि अल्लाह ने मुझे नमाज का हुक्म दिया और ज़कात का हुक्म दिया। जब तक मैं जिंदा रहूं मुझे नमाज की पाबंदी करना है, ज़कात की पाबंदी करना है। वबर्रम बिवालिदती, और अल्लाह ने मुझे हुक्म दिया है मैं अपनी माँ के साथ अच्छा सुलूक करता रहूं। वलम यजअलनी जब्बारन शकिया, अल्लाह ने मुझे सरकश नहीं बनाया, अल्लाह ने मुझे बदबख्त नहीं बनाया। वस्सलामु अलैया यौम वुलिदतु वयौम अमूतु वयौम उबअथु हय्या, और मेरे ऊपर सलामती हो जिस दिन मैं पैदा हुआ और जिस दिन मैं मरूंगा और जिस दिन मैं जिंदा उठाया जाऊंगा। ज़ालिका ईसा इब्न मरियम क़ौल अल-हक़ अल्लज़ी फ़ीही यमतरून, अल्लाह फरमाता है ये है ईसा इब्न मरियम। ऐ ईसाइयों, ये है ईसा इब्न मरियम जिनको तुम अल्लाह का बेटा कहते हो, ये देखो उनकी पैदाइश का वाक़या है, ये अल्लाह का सच्चा कलाम है, ये अल्लाह के नबी है, ये अल्लाह के रसूल है। तो हजरत ईसा के ऊपर हम ईमान रखते हैं मेरे भाई, और ये बात नोट कर लो, हजरत ईसा के ऊपर ईमान लाए बगैर हम जन्नत में नहीं जा सकते। सही बुखारी और सही मुस्लिम की रवायत है, अल्लाह के नबी फरमाते हैं जिसने पांच अमल किए जो इस बात की गवाही देता है कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और इस बात की गवाही देता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और रसूल हैं, और जो इस बात की गवाही देता है अन्ना ईसा कलिमतुल्लाह व रूहुम मिन्हु, जो इस बात का इकरार करता है कि ईसा अल्लाह के कलमा हैं और अल्लाह की तरफ से रूह है जो अल्लाह ने मरियम की तरफ डाला,
وَأَنَّ الْجَنَّةَ حَقٌ وَالنَّارُ حَقٌ, اور جو یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ جنت برحق ہے اور جہنم برحق ہے, دَخَلَ الْجَنَّةَ عَلَى مَا كَانَ مِنَ الْعَمَلِ, وہ ہر حال میں جنت میں جائے گا. یہ پانچ چیزیں ہیں جس میں ایک حضرت عیسیٰ کی رسالت کا اقرار بھی ہے میرے بھائی. تو ہم حضرت عیسیٰ کو اللہ کا رسول مانتے ہیں اور ہم یہ مانتے ہیں کہ اللہ کے کلمے کے ذریعے وہ پیدا ہوئے بغیر باپ کے پیدا ہوئے, اور ہم یہ بھی مانتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ قتل نہیں ہوئے, ان کو سولی پہ نہیں چڑھایا گیا جو یہودیوں کا عقیدہ ہے, جو عیسائیوں کا عقیدہ ہے. عیسائیت کی تو بنیاد اسی پر ہے کہ حضرت عیسیٰ جو ہے وہ صلیب پہ چڑھ گئے, جان دے دی انہوں نے اور ساری انسانیت کے گناہوں کو اپنے ذمے انہوں نے لے لیا, اور یہودیوں نے ان کو قتل کرنے کی کوشش کی تھی, بلکہ یہودی تو ڈنکے کی چوٹ پہ کہتے تھے کہ ارے وہ عیسیٰ جو اللہ کا رسول ہے اسے تو ہم نے قتل کر دیا. اللہ تعالیٰ نے جب یہودیوں کے کرائمز بیان کیے, ان کے جرائم بیان کیے, تو اللہ نے یہ جرم بھی بیان کیا. وَقَوْلِهِمْ إِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ إِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ رَسُولَ اللَّهِ, یہ یہودی کہتے ہیں کہ ہم نے عیسیٰ ابن مریم کو جو اللہ کے رسول ہے ان کو قتل کر دیا. وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَٰكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ, اللہ فرما رہا ہے نہ تو انہوں نے حضرت عیسیٰ کو قتل کیا نہ سولی پہ چڑھایا, بلکہ ان کو شبہ میں ڈال دیا گیا, ان کے ایک ہم شکل کو انہوں نے پھانسی دے دی, حضرت عیسیٰ کو تو اللہ نے بچا دیا. وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِيهِ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ, اور جو لوگ حضرت عیسیٰ کے بارے میں اختلاف کرتے ہیں وہ شک میں مبتلا ہیں. اِن يَتَّبِعُونَ إِلَّا الظَّنَّ, وہ تو گمان کی پیروی کر رہے ہیں. وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا, انہوں نے حضرت عیسیٰ کو قتل نہیں کیا ہے. بَل رَّفَعَهُ اللَّهُ إِلَيْهِ, بلکہ اللہ نے حضرت عیسیٰ کو اپنی طرف اٹھا لیا ہے. ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ حضرت عیسیٰ کو اللہ تعالیٰ نے جسم اور روح کے ساتھ آسمان پہ اٹھا لیا ہے, اور قیامت کے پہلے وہ دنیا میں آئیں گے, وہ دمشق کی جامع مسجد میں اتریں گے, دنیا میں 8 سال رہیں گے, بڑی عادلانہ حکومت کریں گے, بڑے عادلانہ نظام کو دنیا میں نافذ کریں گے. بخاری اور مسلم کی روایت, اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, والذی نفسی بیدہ, اس اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, لَيُوشِكَنَّ أَن يَنزِلَ فِيكُمْ ابْنُ مَرْيَمَ حَكَمًا عَدَلًا, وہ زمانہ قریب آنے والا ہے جب عیسیٰ ابن مریم تمہارے درمیان اتریں گے اور وہ حکم بن کر کے, جج بن کر کے آئیں گے, عدلہ اور انصاف کرنے والے بن کر کے آئیں گے. فَيَكْسِرُ الصَّلِيبَ, وہ صلیب کو توڑ دیں گے. وَيَقْتُلُ الْخِنْزِيرَ, اور خنزیر کو ختم کر دیں گے. وَيَزَعُ الْجِزْيَةَ, اور جزیہ کا کانسیپٹ ختم کر دیں گے. حضرت عیسیٰ جب آئیں گے تو پھر ان کا یہ آرڈر ہوگا کہ جزیہ کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہوگا. ان کے آنے کے بعد اب یہود و نصارہ کو سیدھے اسلام کی دعوت ہے یا پھر جنگ کا اعلان ہے. اسی لیے حضرت عیسیٰ کے بعد پھر کوئی اہل کتاب میں سے کوئی ایسا نہیں بچے گا جو ان کے اوپر ایمان نہ لائے, یا تو ایمان لانے والے بچیں گے, اور جو ایمان نہیں لائے گا حضرت عیسیٰ علیہ السلام جنگ کریں گے اور اس کا خاتمہ کر دیں گے. حضرت عیسیٰ کی موت کے وقت تک دنیا میں کوئی یہودی کوئی نصرانی اس عقیدے پر نہیں بچے گا کہ حضرت عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں, نعوذ باللہ. وہ صلیب کو توڑ دیں گے اور خنزیر کو قتل کر دیں گے, خنزیر ختم کر دیں گے دنیا سے. وہ یزع الجزیہ, اور جزیہ کو ختم کر دیں گے. تو یہ ہمارا عقیدہ حضرت عیسیٰ کے بارے میں جو قرآن سے اور صحیح حدیثوں سے ثابت ہے. اب یہ جو کرسمس منانے والے جو عقیدہ رکھتے ہیں, ظاہر ہے کہ وہ ہمارے اسلامی عقیدے کے اعتبار سے تو بڑی خطرناک بات ہے. اگر ہم کسی کو کرسمس کی مبارکباد دے رہے ہیں تو گویا کہ ہم اس بات پر مبارکباد دے رہے ہیں کہ تم اللہ کا بیٹا مانتے ہو عیسیٰ کو, ان کی پیدائش کی خوشی منا رہے ہو, تو ہم تمہیں مبارکباد دے رہے ہیں. ہم اللہ کے بیٹے کی پیدائش پر مبارکباد دے رہے ہیں. اس کو انسان ہلکے میں نہ لے میرے بھائی. آج ہم آپس کی جو ہے یعنی بھائی چارے کو بڑھانے کے نام پہ اور انسانیت کے نام پہ اور ایک دوسرے کے ساتھ اچھا تعلق نبھانے کے نام پہ آج سوشل میڈیا وغیرہ میں ہم میری کرسمس وغیرہ جیسے الفاظ استعمال کرتے ہیں, نہیں کرنا چاہیے. اسلامی عقیدے کے اعتبار سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کا جشن منانا ہی غلط ہے, اور پھر وہ عیسیٰ کو اگر اللہ کا بیٹا مان کے کوئی جشن منا رہا ہے تو وہ تو بہت بڑا کفری عقیدہ ہے. سورہ مریم کی جو آیتیں میں نے پڑھی ہیں, ان آیتوں میں اللہ نے فرمایا, وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدًا, یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے بیٹا بنا لیا. لَقَدْ جِئْتُمْ شَيْئًا إِدًّا, تم لوگوں نے بہت بڑا گناہ کیا ہے, بہت خراب بات تم نے اپنے منہ سے نکالی ہے. تَكَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ مِنْهُ وَتَنشَقُّ الْأَرْضُ وَتَخِرُّ الْجِبَالُ هَدًّا, اتنی خطرناک بات ہے یہ. اللہ کا بیٹا کسی کو قرار دینا اتنی خطرناک بات ہے.
अल्लाह फरमाता है कि करीब है कि आसमान फट पड़े, जमीन शक हो जाए और पहाड़ ढह करके गिर जाए। ये दावा करते हैं कि अल्लाह ताला ने बेटा बनाया है। वमा यंबगी लिर्रहमान अन यत्तखिज़ वलदा, जबकि अल्लाह ताला के लिए बिल्कुल मुनासिब नहीं कि वो किसी को अपना बेटा बनाए। अल्लाह के लिए ज़ेबा नहीं है, अल्लाह किसी को अपना बेटा नहीं बना सकता। इन कुल्लु मन फिस समावाति वल अर्द इल्ला आतिर रहमान अब्दा, कयामत के दिन सारे के सारे लोग अल्लाह की बारगाह में बंदे बन करके आएंगे। बड़े बड़े अंबिया, बड़े बड़े रसूल भी अल्लाह की बारगाह में बंदा बन के आएंगे। और कयामत के दिन अल्लाह पूछेगा, वइज़ क़ाल अल्लाहु या ईसा इब्न मरियम अअंत क़ुल्त लिन्नासि इत्तखिज़ूनी व उम्मी इलाहैन मिन दूनिल्लाह, अल्लाह पूछेगा ऐ ईसा तुमने कहा था लोगों से मुझे मुझे रब बना लो, तुमने कहा था मेरी मां को रब बना लो। तो हजरत ईसा क्या कहेंगे, قال سبحانك ما يكون لي ان اقول ما ليس لي بحق, कहा ऐ अल्लाह तू पाक है, ऐ अल्लाह मुझे इस बात का कोई हक नहीं है, मेरे लिए जायज नहीं है कि मैं ऐसी बात कहूं जिस बात का मुझे हक ही नहीं है। इन कुंत قلته فقد علمت, ऐ अल्लाह अगर मैंने ये कहा है तो तू अच्छी तरीके से जानता है। तालमु मा फी नफ्सी वला आलमु मा फी नफ्सिक व अंत अल्लामुल गुयूब, ऐ अल्लाह मेरे दिल में क्या है तू जानता है, तेरे नफ्स में क्या है, तू क्या चाहता है मैं नहीं जानता, लेकिन मेरे दिल में क्या है तू सब जानता है, तू हर गैब की बात को जानता है। मा قلتُ لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم, ऐ अल्लाह मैंने अपनी कौम से वही कहा था जो तूने मुझे हुक्म दिया था कि एक अल्लाह की इबादत करो जो तुम्हारा भी रब है मेरा भी रब है। तो ये कयामत के दिन अल्लाह ताला इत्माम हुज्जत करने के लिए और यहूद और नसारा के ऊपर ये बात वाजे करने के लिए कि ईसा बरी है तुम्हारे शिर्क से तुम्हारे इस कुफ्र से। तो हमारी कौम के बच्चे आज, हमारी कौम की बच्चियां आज अगर क्रिसमस के त्यौहार की मुबारकबाद दे रही हैं तो ये अफसोस की बात है। मुझे किसी ने बताया कि कैंटोनमेंट के एरिया में बहुत बड़ा मेला लगता है 25 दिसंबर को और बड़ी तादाद में मुसलमान ख्वातीन और नकाबपोश ख्वातीन भी वहाँ पहुँचती हैं और उस मेले में शरीक होती हैं। जिस दिन अल्लाह ताला के का बेटा बनाया जा रहा है हज़रत ईसा, यानी हमारे अकीदे के एतबार से तो ये अफसोस की बात है, ये तो डूब मरने की बात है। ये हमारे भाई अल्लाह ताला का बेटा किसी को करार देना ये अल्लाह को तकलीफ देना है, बल्कि अल्लाह के नबी फरमाते बुखारी और मुस्लिम की रवायत है कि कोई तकलीफ पर उतना सब्र नहीं करता है जितना रब्बुल आलमीन सब्र करता है। अल्लाह खुद कहता है हदीस कुदसी के अल्फाज हैं कि यश्तमुनी इब्न आदम, इब्न आदम मुझे गाली देता है जब वो कहता है कि अल्लाह ने बेटा बना दिया। अल्लाह का बेटा किसी को करार देना अल्लाह को गाली देना है कि हमारे रब को गाली दी जाए और हम खुशी मनाएं, हम मेले में जाके शिरकत करें, हम बच्चों को ले जाके इंजॉय करें, ये नहीं होना चाहिए मेरे भाई। ये हमारे अकीदे, हमारे शरीयत और हमारे दीन के एतबार से बिल्कुल नाजायज है। उसके बाद 25 दिसंबर को ये सब कुछ होता है और उसके बाद नया साल का जश्न भी मनाया जाता है। मेरे भाइयों, एक मुसलमान के अकीदे के एतबार से हमारी ज़िंदगी अल्लाह की अमानत है, हमारी ज़िंदगी का एक एक पल अल्लाह की अमानत है। वाल्लैसा लिल इंसान इल्ला मा सा, इंसान को वही मिलेगा जो इंसान दुनिया में अमल करेगा और कयामत के दिन उसके अमल का पूरा पूरा बदला दिया जाएगा। अगर हमारी ज़िंदगी का एक साल कम हुआ है तो हमें उस पर अफसोस होना चाहिए और हमें आगे के लिए कमरबस्ता होना चाहिए और अपनी बकिया ज़िंदगी को अल्लाह की रज़ा के लिए गुजारना चाहिए। दुआ है अल्लाह रब्बुल आलमीन से अल्लाह ताला हमें किताब व सुन्नत के अकीदे के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को गुजारने की तौफीक अता फरमाए। रब्बुल आलमीन हमारे नौजवानों को इन फितनों से महफूज रखे। रब्बुल आलमीन शिर्क व कुफ्र से करीब करने वाली तमाम चीज़ों